चलाना है थोड़ा दिन हुआ। अरे स्पेयर को थोड़ा खींचो खींचो कोई बात नहीं तभी ले जो इसमें जैसे देख रहे हैं लेटे रहिए छोड़ कितने दिन हो गए बाबा इसको कितने दिन हो गए इसको 6 दिन 6 तारीख को ऊपर से रात 12 बजे ये हिलना कब से बंद हुआ पैर कब से बंद हुआ ये तरह से कब हिलना बंद हुआ उससे पहले कैसा था पता नहीं उसके पहले कैसा था ऐसे हिलता था अच्छा ऐसे हिलता था 6 तारीख से बंद हुआ ये ऑपरेशन के बाद अच्छा आप पैर सीधा करिए बोला पैर सीधा कर दीजिए उसको हिलाइए इसको आगे बढ़ाओ हां अभी भी करो छोटी चीजें कर दीजिए चीजें बैगन वगैरह बादी वाली चीजें कर दीजिए दाल सेवन हाँ दाल दीजिए मेथी का सेवन करेंगे ये हो रहा है तो क्या मोड़िए वो वाला मोड़ो इतना मोड़ने की कोशिश करिए पैर खींचिए थोड़ा पीछे सीधा अच्छा ऐसे पूछिए सीधा करने का बल लगा रहा है पैर सीधा कर पा रहे सीधा करिए सीधा इसको नीचे करिए हाँ सीधा कर पा रहे पेट के बल कट जाएगा पलट जाओ पीछे से आटे हां उधर पलट जाओ पलट जाइए बोला ऊपर करके सीधा कर ऊपर करिए सॉरी पीछे सब ऊपर लीजिए तो घूम जाएंगे सीधा नींद कर रहा है बहुत अच्छा आर्टिक खुल जाएगी तो अच्छी बात है करेगा बस इसको जाइए मोड़ेंगे पीछे मोड़िए किधर मोड़िए हाँ सीधा करिए आप लेटिए आप एकदम सीधा लेटिए फ्लैटी इधर घूमिए ना बाबा हाथ करिए एकदम लेट जाएंगे हाँ फ्लैटी बस ऐसे इसे मोड़िए थोड़ा पैर मोड़ो कोई घंटा वाला ये ले दूसरे वाला उठाइए जिसको सही कर रहे हो भाई ये नहीं कोई बात नहीं अरे रुक जाइए और ये ताला लगाओगे ना कि काम करने लग जाएगा फिर वाला हमारा मेन काम यही हुआ जब कुछ नए काम करते हैं तो उनको मास्टर से निकालना ही पड़ता है इसका इंजन हो रहा है ना कुछ तो होगा तभी तो ये बिल्कुल साइलेंट हो गया था ये हाँ अब मोड़िए पैर पीछे ये वाला मोड़िए देखिए उठाइए कुछ कोशिश करिए सीधा करिए फिर से मोड़िए यहाँ रोकिए
कहाँ जहाँ लगा रहे वहाँ पे गर्म हो जाएगा ज्यादा ठंड लगती है। तो तुमको मतलब उसमें कुछ लग तो रहा है, कुछ ना कुछ हो रहा है पैर में। आपका जो एकदम फीलिंग खत्म हो गया था ना, लेकिन पहले आप जो एकदम महसूस करना बंद कर दिए थे। देखिए पंजा हिलाइए अपने, इस पर पंजे हिलाइए, पंजे हिलेंगे, हिलाइए। आप अभी कंट्रोल नहीं कर पा रहे, सीधा करेंगे। झिनझिन कर रहा है थोड़ा सा। अभी बारात तुम्हारी गायब करो। देखिए काम नहीं कर रहा है, रिफ्लेक्स करने लगेगा तो चलने लगेगा। ये पैर में थोड़ा दर्द हो रहा है। हाँ पता चले कुछ हो रहा है। झिनझिन होगा। पैर खोलना जरूरी है। दोनों पैर को सीधे लेंगे, सीधे लेंगे, सीधे लेटिए। आपको पूरा पैर अच्छा लगेगा। आइए अपने आप हो जाएगा। बस बाबा आप पैर मूवमेंट कराइए, पैर उठाइए। आप पैर उठाओ। ये नहीं वो वाला, ये वाला, ये वाला उठाइए, उठाइए, ये लगाइए, ये उठाइए, इसको रोकिए, कंट्रोल करिए, घुस जाते हैं, मुड़िए, सीधा करिए, सीधा रोकिए इसको यहाँ पे, रोको उसको, रोक कर यहाँ रोकिए। कैसे आप धीरे कंट्रोल करने का प्रयास करिए। नहीं क्या बस एक्सरसाइज करा रहे बाबा, एक्सरसाइज करा रहे बस एक्सरसाइज करा रहे। अगर पूरी एक्सरसाइज नहीं कराएंगे तो नसें तभी होगी, नहीं खुल पाएंगी। इतना तो कर दे कि आपकी आर्टरी खुलने लगे, आपका हिप जॉइंट थोड़ा बैठ जाए। एक्सरसाइज बहुत जरूरी है। बिल्कुल इतना जरूरी है, इतना कर रहे हैं। दिन भर लेटी तो रहती हो रात भर, आपको कम से कम पैर महसूस तो हो रहा है। बिल्कुल लेटरिन अपने आप नहीं हो पाता है, उसके कोई इंतजाम दवाई देना पड़ता है। सेक्टर पूरा बंद है, पूरी हाँ इससे बंद है। देखिए
जो भी क्लियर हो थोड़ा। पैर मूव कराइए ऐसे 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 ऐसे, वो वाला वो वाला वो वाला वो वाला। थोड़ा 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 चलाने की कोशिश करो। चलाओ चलाओ। अब पैर मोड़ रहे हैं, हाँ इसको आप यहीं रोकिए, वो खींचने मत दीजिए। हाँ खड़ा करिए, रोक कर रखो। यहीं रोकिए, हमको इधर मत खींचिए दीजिए। हाँ देखिए देखिए, हो गया ना, तो देखिए एकदम हार्ड हो रहा है ना, हो रहा है, आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। अब करिए, फिर से करिए, खड़ा करिए, मुड़िए, रोकिए, खड़ा करिए, हम रोक खींचेंगे। थोड़ा सा उठाओ तो सही ऊपर उसको। उठाओ ऊपर उठाओ। खड़ा करिए, जैसे किए थे अभी। थोड़ा ध्यान वो चला इसको चलाओ। खींचिए खींचिए खींचिए, उठाओ। देखिए देखिए हार्ट, ये हो रहा है, मसल काम कर रहा है। हाँ देखिए, खड़ा खड़ा कर रहे हैं ना, मोड़ रहे हैं, इसको सीधा करिए। हाँ सीधा करिए, देखिए धक्का दे रहे हैं ना। हाँ फिर से दीजिए, धक्का मारो मारो धक्का मारिए, इसमें मारो बहुत तेजी से। नीचे लेके जाओ। हाँ बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा। फिर धक्का दीजिए, धक्का दीजिए, नीचे धक्का दीजिए, धक्का दीजिए, दीजिए धक्का, बहुत अच्छा। हाँ ये मेरे जाम हो गया, काम नहीं कर फिर रहा है। धक्का दीजिए, अपने पैसे को लगाइए, लगेगा अभी, लगाए अभी आप, लग रहा है, लगाइए। हाँ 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 हाँ, लगा वैसे। वैसे और मारो दोनों धक्का। और हाँ फिर से अब हम धक्का लगाते हैं। आप धक्का लगाइए, लगाइए, हाँ हाँ हम लगाएंगे, फिर से आप लगाइए, पहले लाइए, पहले लाइए, प्रेस कीजिए, प्रेस कीजिए। अब यहाँ खड़ा कर ले रहे हैं, मुझे बोलने में करना है, आगे बढ़ाओ। आगे बढ़ाएंगे तो आगे आएगा। हाँ यहीं से वापस खींचिए, एक तरफ तो खुली, एक तरफ काम के दूसरी तरफ भी करेगा।